आज के इस वीडियो के अंदर मैं एक नए टॉपिक के साथ वापस आपके सामने आया हूं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ईगल बर्ड। तो ईगल बर्ड की जो बीक होती है वो किस तरह से हम ड्राइंग करते हैं वो इस वीडियो के अंदर मैंने सिखाने की कोशिश की है। अगर आप भी ऐसा स्केच पेंसिल शेडिंग से सीखना चाहते हैं तो पूरा वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और इन्जॉय करिएगा। तो किस तरह से ड्राइंग मैंने तैयार किया है वो सीखने के लिए आप लोगों को पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। साथ में अगर जो लोग पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं वो लोग मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बटन भी दबा दीजिए, जिससे मेरे आने वाले वीडियो आपको आराम से मिल जाए और हम लोग कुछ नया काम कर पाए। तो चलो काम शुरू करते हैं अब।
Thank you.